नमस्कार दोस्तों, योगा ट्यूबर यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी समस्या के बारे में बात करेंगे जो बहुत ही आम है और लगभग सभी लोग इससे प्रभावित रहते हैं। जी हाँ, हम बात करेंगे सर्दी जुकाम के बारे में। सर्दी जुकाम दरअसल एक वायरल संक्रमण होता है, वायरल इन्फेक्शन होता है जो राइनो वायरस के कारण, बदलते मौसम के कारण, ठंडी हवाओं के कारण, गीले कपड़े पहनने के कारण और इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर होने के कारण सर्दी जुकाम देखने को मिलता है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि वे कौन-कौन से योग अभ्यास है जिसके माध्यम से हम सर्दी जुकाम को बहुत ही आसानी से दूर कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो पहला योगाभ्यास रहेगा वो रहेगा प्राणायाम पर। तो हम जो पहला प्राणायाम करेंगे वो रहेगा भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका प्राणायाम के लिए इस प्रकार सुखासन की स्थिति में बैठ जाएं। कमर गर्दन पूरे अभ्यास के दौरान सीधा रखेंगे। फिर दोनों हाथों को अपने कोहनी से मोड़कर दोनों हाथों की हथेलियों को शोल्डर के पास लाएंगे। फिर यहीं से श्वास लेते हुए हाथों को ऊपर की ओर लेकर जाएंगे, श्वास छोड़ते हुए नीचे। भस्त्रिका में पूरा ध्यान, पूरा अवेयरनेस फोर्सफुली इनहेल और फोर्सफुली एक्सेल पे रहता है, यानी तेजी के साथ श्वास अंदर भरेंगे, तेजी के साथ श्वास बाहर छोड़ेंगे। इसको आप 20-20 का 5 सेट करेंगे। चलिए देखते हैं। हम इसमें वीडियो लंबा हो जाएगा, इस कारण 1 सेट करेंगे। फिर धीरे से दोनों हाथों को घुटनों पे रख लें। इस तरीके से ये हमारा भस्त्रिका प्राणायाम का 1 सेट हुआ। भस्त्रिका प्राणायाम हमारे लंग्स कैपेसिटी को बढ़ाता है और हमारे जो श्वसन तंत्र की नलिकाएं हैं उन सबको शुद्ध करता है। साथ ही ये हमारे जो साइनस रीजन हैं जिसके कारण हमें सर्दी होता है, सर्दी जुकाम होता है, उनको भी साफ करने में काफ़ी यूज़फुल है। साथ ही बॉडी के जो डिटॉक्स है, जो विषैले पदार्थ है, उसको भी बाहर करता है। तो ये रहेगा हमारा पहला अभ्यास भस्त्रिका प्राणायाम। इसको आप 5 सेट करेंगे। हमने जिस प्रकार किया वैसे ही। हमारा जो दूसरा प्राणायाम रहेगा वो रहेगा कपालभाति प्राणायाम। कपालभाति प्राणायाम में हमारा पूरा ध्यान स्वाभाविक रूप से आ रही सांसों के प्रति रहेगा, लेकिन जब हम श्वास बाहर छोड़ेंगे तो पेट में स्ट्रोक लगाएंगे और पेट में स्ट्रोक लगाते हुए श्वास बाहर छोड़ेंगे। चलिए देखते हैं। इसको भी आप 60-60 का 5 सेट करेंगे। चलिए देखते हैं। आंखें बंद। धीरे से लंबा गहरा श्वास अंदर भरें और कपालभाति क्रिया को विश्राम दें। इस तरीके के कपालभाति करेंगे तो ये हमारे जो इम्यून सिस्टम है उसको मजबूत करता है। साथ ही शरीर से बाहर विषैले पदार्थों को निकालने में काफ़ी यूज़फुल है। इसके अलावा हमारे पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है। हमारा जो अगला प्राणायाम रहेगा वो रहेगा अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम के लिए हम अपने राइट हैंड के थंब से अपना राइट नॉस्ट्रल बंद करेंगे। इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर को फॉरहेड पे रखेंगे। फिर यहीं से धीरे धीरे आराम के साथ अपने लेफ्ट नॉस्ट्रल से धीरे धीरे सांस अंदर भरते जाएं। फिर धीरे धीरे पूरा सांस राइट नॉस्ट्रल से बाहर छोड़ें।
फिर राइट नॉस्ट्रल से ही सांस अंदर भरते जाएं। लेफ्ट नोस्ट्रिल से पूरा सांस बाहर। ये हमारा अनुलोम विलोम प्राणायाम का एक चक्र हुआ। इसमें ध्यान देंगे कि सांसें को आपको इतना गहरा, धीमा और लंबा करना है कि सांस जो आप लेते रहेंगे और जब सांस बाहर छोड़ते रहेंगे तो उसका जो ध्वनि है वो खुद को भी ना सुनाई दे। अपने सांसों को इतना महीन करते जाना है। इसको भी आप कम से कम 5 मिनट करेंगे, यानी 10 श्वास प्रश्वास तक इसका अभ्यास करेंगे। हमारा जो अगला अभ्यास रहेगा वो रहेगा भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम के लिए हम दोनों अंगूठे से अपने कानों का यहाँ पे जो हल्का सा निकला हुआ भाग है उसको प्रेस करके दोनों कानों को अच्छे से बंद कर लेंगे। हमारा इंडेक्स फिंगर फॉरहेड पे रहेगा, मिडिल फिंगर, रिंग फिंगर और स्मॉल फिंगर से हम आँखों को बंद करेंगे और इसमें ध्यान देंगे कि हमारा दोनों होंठ बंद रहेगा और होंठ के भीतर जो दांत है, दांतों की पंक्तियां हैं वो आपस में स्पर्श ना करे, इसका विशेष ध्यान देंगे। और दांतों के भीतर जो जीभ है उसको सीधा रखेंगे या फिर जीभ को उल्टा मोड़ कर ऊपर तालू के लगा के रखेंगे और इसमें भी अब 5 मिनट तक अभ्यास करेंगे। धीरे से दोनों आंखें को खोलेंगे। यह जो भ्रामरी प्राणायाम है वो हमारे मन को शांत करता है, साथ ही साइनस में जो भी समस्याएं होती है उसको कम करने में काफ़ी यूज़फुल रहता है। तो ये थे 4 मुख्य प्राणायाम जो सर्दी जुकाम में काफ़ी यूज़फुल है। चलिए अब जानते हैं कुछ आसन के बारे में जो हमारे सर्दी जुकाम को ठीक करने में यूज़फुल रहता है। तो हमारा जो पहला अभ्यास रहेगा वो रहेगा अधोमुख स्वनासन। अधोमुख स्वनासन के लिए हम सबसे पहले दोनों हाथों को इस प्रकार रख के टेबल पोज में आ जाएंगे, यानी केट काउ पोज मार्जरी आसन में। फिर दोनों पैरों के घुटने को ऊपर करेंगे और दोनों पैरों के तलवे को नीचे लगाने का प्रयास करेंगे और अपने शोल्डर को प्रेस करते हुए नीचे जमीन को देखेंगे और इस स्थिति में कम से कम 30 सेकंड से लेकर 1 मिनट तक रुकने का प्रयास करें। अधोमुख स्वनासना से हमारे लंग्स में ब्लड का फ्लो बढ़ता है, हमारे लंग्स की जो कैपेसिटी है वो बढ़ती है। सामान्य श्वास प्रश्वास करते रहें और 30 सेकंड से लेकर 1 मिनट तक रुकने का प्रयास करें। इसको भी आप 5 बार करेंगे, फिर धीरे से श्वास छोड़ते हुए वापस आ जाएंगे। ये रहेगा हमारा पहला प्राणायाम। हमारा जो दूसरा प्राणायाम तो ये रहेगा हमारा पहला योग अभ्यास। हमारा जो दूसरा योग अभ्यास रहेगा वो रहेगा हलासन। हलासन के लिए हम सीधा लेट जाएंगे, यानी पीठ के बल लेट जाएंगे। दोनों हाथों को कमर के साइड में रखेंगे और दोनों पैरों को एक साथ मिला के रखेंगे। फिर अपने पीठ की मांसपेशियों का उपयोग करते हुए दोनों पैरों को ऊपर उठाएंगे। फिर धीरे से हाथों से जमीन को पुश करेंगे, प्रेस करेंगे और पैरों को और पीछे ले जाने का प्रयास करेंगे और अपने नितंब यानी कमर हिस्से को भी ऊपर उठाएंगे। फिर धीरे से
हाथों से अपने पीठ को सहारा देंगे और अपने पीठ रीजन को भी ऊपर उठाकर पैरों को जितना हो सके अपने हेड की ओर, हेड के पीछे लाने का प्रयास करेंगे, नीचे ज़मीन को टच करने का प्रयास करेंगे जहाँ तक हो पाए वहाँ तक। ऐसी स्थिति में भी आप कुछ समय तक रुकने का प्रयास करें। ये भी हमारे फेफड़े की ओर और हमारे ब्रेन की ओर ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है। हमारे साइनस रीजन में, हमारे फेस रीजन में ब्लड को बढ़ाता है, जिसके कारण सर्दी जुकाम में हमको राहत मिलती है। या फिर दोनों हाथों से इस प्रकार पैरों के पंजे को पकड़ लें और इस स्थिति में भी आप 25 से 30 सेकंड रुकने का प्रयास करें। सामान्य श्वास प्रश्वास करते रहें। फिर धीरे से दोनों हाथों से फिर से अपने पीठ को सपोर्ट देंगे। फिर धीरे से पहले पीठ को नीचे लाएंगे, फिर कमर को, फिर पैरों को। तो दोस्तों, ये था सर्दी जुकाम के लिए योगाभ्यास। आप इसका प्रैक्टिस करेंगे तो आप महसूस करेंगे कि विद इन 1 से 2 दिन में आपका सर्दी जुकाम काफ़ी हद तक ठीक हो गया है। इसके अलावा यदि आप होम रेमेडीज़, घरेलू उपाय करना चाहें तो गुनगुने पानी को पीना स्टार्ट करेंगे। साथ ही गुनगुने पानी का भाप लेंगे और यदि काढ़ा बनाकर पीना चाहे तो अदरक, काली मिर्च, दालचीनी, तुलसी, ये जो 4 पदार्थ हैं उसका आप अच्छे से गाढ़ा बना लें और उसको पिए। ये हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है, साथ ही सर्दी जुकाम को भी दूर करने में काफ़ी यूज़फुल होता है, क्योंकि जो अदरक है, काली मिर्च है, दालचीनी है, इन सभी का जो प्रवृत्ति होता है वो शरीर में गर्मी उत्पन्न करने की होती है, जिसके कारण सर्दी जुकाम में राहत मिलता है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।